क्या आपको पता है कि खांसी का इलाज केवल खांसी की दवाई नहीं होती? कैसे? आइए समझते हैं। आपके पास एक मरीज आता है जिसको 8 हफ्ते से ज़्यादा की खांसी है। जैसे ही आप देखते हैं कि मरीज को 8 हफ्ते से ज़्यादा की खांसी है, मतलब ये क्या है? क्रॉनिक खांसी है। जब भी क्रॉनिक खांसी का मरीज आता है, आप मरीज का एक्सरे करवाते हैं, मरीज का एक्सरे नॉर्मल आ गया। अब मरीज का एक्सरे नॉर्मल आया है और साथ में मरीज आपको हिस्ट्री दे रहा है कि मरीज जब खाना खाता है या मरीज जब खाना खाकर लेटता है तो उसकी खांसी बढ़ जाती है। तो आपको समझ में आना चाहिए कि ये जो मरीज की खांसी का कारण है वो है गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, और इसको ट्रीट करने के लिए आपको देना पड़ेगी एक पेंटोसिड की टैबलेट या पीपीआई कोई सा भी, और जैसे ही आप मरीज को पीपीआई देंगे मरीज की खांसी सही हो जाएगी। ऐसे ही इंपॉर्टेंट और छोटी छोटी चीजें जानने के लिए चैनल को फॉलो कर लो।